अमेजिंग वर्ल्ड के मौजूद दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करते हैं कि आप सब खैरियत से होंगे। दोस्तों, हमारी आज की वीडियो में हम बात करेंगे पाकिस्तान में पाए जाने वाले 10 खतरनाक जानवरों की। बहुत से लोग इस बात से नावाकिफ हैं कि पाकिस्तान में हजारों इकसाम के जंगली जानवर पाए जाते हैं। इनमें से बहुत से जानवर हजारों की तादाद में पाकिस्तान में मौजूद हैं और इनमें से कुछ जानवरों की तादाद बहुत ही कम रह गई है। आज हम आपको पाकिस्तान में पाए जाने वाले 10 खतरनाक और हैरत अंगेज जंगली जानवरों के बारे में बताएंगे। दोस्तों, हमारी लिस्ट में मौजूद पहला जानवर है फिशिंग कैट। लेकिन इसके बारे में जानने से पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब कर लें और साथ मौजूद बेल आइकन को भी दबा दें ताकि हमारी नई आने वाली वीडियोस आपको बाकायदगी से मिलती रहें। तो दोस्तों, फिशिंग कैट दरमियाने साइज की एक जंगली बिल्ली है जो पाकिस्तान में पाई जाती है। ये बिल्ली मछली का शिकार करती है और दरियाओं और तालाबों के आसपास रहती है। पाकिस्तान में फिशिंग कैट की तादाद बहुत ही कम रह गई है। कहते हैं कि आखिरी बार ये बिल्ली 2012 में सिंध में देखी गई थी। ये बिल्लियां ज्यादातर नदी नालों, दरियाओं या नहरों के करीब ही रहती हैं। एशियाटिक ब्लैक बियर। दोस्तों, अगर आपका ताल्लुक पाकिस्तान से है तो आपको यकीनन काला रीछ देखने का इत्तेफाक हुआ होगा। अगर ऐसा नहीं है तो चलें हम आपको दिखाते हैं और इसके मुतालिक बताते भी हैं। इस काले रीछ को एशियाटिक ब्लैक बियर कहते हैं और पाकिस्तान के कुछ इलाकों में पाया जाता है। जंगली हयात के माहिरीन के मुताबिक पाकिस्तान में इस भालू की तादाद 1000 के करीब है। ग्रे वॉल्फ। दोस्तों, ग्रे वॉल्फ एक खास नस्ल का भेड़िया है जो पाकिस्तान में चोलिस्तान और थरपारकर के सहराओं में पाया जाता है। इसके अलावा बलोचिस्तान के पहाड़ी सिलसिले में भी पाया जाता है। ग्रे वॉल्फ छोटे जानवरों मसलन चूहों और खरगोशों का शिकार करके गुजारा करते हैं और अक्सर ये भेड़िया पालतू भेड़ बकरियों का शिकार भी करता है। सेंट क्रेट। दोस्तों, ये एक इंतहाई खतरनाक जहरीला सांप है जो कि पाकिस्तान के अक्सर इलाकों में पाया जाता है। पाकिस्तान में क्रेट सांप की बहुत बड़ी तादाद सिंध और शिमाली इलाका जात में पाई जाती है। इस सांप के काटने से चंद ही मिनटों में इंसान की मौत वाक़या हो सकती है। इंडस रिवर डॉल्फिन। आपको ये जानकर हैरानगी होगी कि पाकिस्तान में डॉल्फिन भी पाई जाती है। ये खूबसूरत मछली दरिया सिंध में 5 मुकामात पर पाई जाती है और ये इंडस रिवर डॉल्फिन कहलाती है। हिमालयन ब्राउन बियर। दोस्तों, नाम से ही जाहिर है कि ये रीछ हिमालय के पहाड़ों में और इसके आसपास के इलाकों में पाया जाता है। ये रीछ हिमालय के पहाड़ों में पाया जाने वाला सबसे बड़ा जानवर है। पाकिस्तान में अब इस खूबसूरत जंगली जानवरों की तादाद 150 से 200 के करीब रह गई है। मगर क्रोकोडाइल। इस मगरमच्छ को सिंधी मगरमच्छ भी कहा जाता है, जिसकी वजह यह है कि ये सिंध में ही पाया जाता है। ये मगरमच्छ दरमियाने साइज के होते हैं और 16 फुट की लंबाई तक बढ़ सकते हैं। वैसे तो मगरमच्छ की काफी इकसाम होती हैं, लेकिन ये वाहिद मगरमच्छ है जो पाकिस्तान में पाया जाता है। इसके अलावा पाकिस्तान में कोई और मगरमच्छ नहीं पाया जाता। ये ताज़ा पानी के तालाबों और दरियाओं में पाए जाते हैं। ये मगरमच्छ सिंध और बलूचिस्तान के दरिया में बाज मुकामात पर रहता है। कुछ अंदाजों के मुताबिक पाकिस्तान में इस मगरमच्छ की कुल तादाद 400 से 500 के दरमियान है। एशियाटिक कोबरा। नाजरीन, एशियाटिक कोबरा को दुनिया का सबसे खतरनाक सांप कहा जाता है। ये इंतहाई खतरनाक सांप पाकिस्तान के नॉर्दर्न एरियाज में कसरत से पाया जाता है। अगर आपका सामना कभी इस खतरनाक सांप से हो तो बेहतर यही है कि आप अपना रास्ता फौरी तब्दील कर लें और एहतियाती तदाबीर फौरी लें। पाकिस्तान में इस सांप के काटने के मुतअद्दिद वाक़यात पेश आ चुके हैं और इसके काटने से कुछ अमवात भी वाक़या हो चुकी हैं। अल्पाइन मारखोर। मारखोर एक खूबसूरत जंगली जानवर है जो पाकिस्तान के शुमाली इलाका जात में पाया जाता है। ये जंगली जानवर ऊंचे पहाड़ों पर रहते हैं। मारखोर पाकिस्तान का कौमी जानवर भी है। जंगली हयात के माहिरीन के मुताबिक दुनिया भर में मारखोर की तादाद तकरीबन 2500 के लगभग है और इसमें से 1500 के करीब मारखोर पाकिस्तान में ही पाए जाते हैं। स्नो लेपर्ड। ये बर्फानी चीता इंतहाई नायाब जानवर है। ये जनूबी एशिया और सेंट्रल एशिया के पहाड़ी सिलसिलों में पाया जाता है। पाकिस्तान में ये खतरनाक जानवर आजाद कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा के पहाड़ी सिलसिलों में कई बार देखा गया है।
कुछ रिपोर्ट्स के मुताबिक पाकिस्तान में बर्फानी चीते की तादाद 200 के करीब है। क्या आपको कभी इनमें से कोई जंगली जानवर देखने का इत्तेफाक हुआ है? अगर हाँ, तो हमें कमेंट सेक्शन में बताना मत भूलें। उम्मीद करते हैं हमारी वीडियो आपको जरूर पसंद आई होगी। हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी दबा दें और वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। शुक्रिया।